तो नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे कि 37 पिन जो सॉकेट होता है आरएमपी कोचों में कन्वेंशनल में जो लगता है वो क्या होता है। कई बार बरसात का पानी जाने से या नमी आ जाने से शॉर्ट सर्किट हो जाता है, मतलब हार्टिंग उसका जो 37 पिन सॉकेट है वो जल जाता है। इस तरह से जल जाता है। जब जल जाता है तो इसमें दो तीन प्रॉब्लम आती है, या तो कंप्रेसर पहले लग जाएगा, या प्लांट हंटिंग करेगा, या वैन रिले कटेगा नहीं, जबकि वैन रिले सही रहेगा लेकिन फिर भी वैन रिले नहीं छोड़ेगा, या कभी कंडेंसर पहले लग जाएगा, मतलब वो शॉर्ट सर्किट करेगा, या हीटर लगा लेगा। तो इसको फिर रिप्लेस करने के लिए क्या करते हैं, तो इसमें देखो रिप्लेस करने के फिर दूसरा पिन लेते हैं। जैसे इसमें देखो ये मेल है, ठीक है, जिसमें लंबा पिन है वो मेल है, और जिसके अंदर ऐसा पिन होता है वो फीमेल होता है। जिसके अंदर पिन जाए वो फीमेल है, और जिसके अंदर ये पिन लंबा है वो मेल है, ठीक है। तो अब ये हमारा ये मेल ख़राब हो गया है, जो लगता है हमारा पैनल पे वो ख़राब हो गया, तो इसको हम लोग रिप्लेस करेंगे। तो रिप्लेस करेंगे दूसरा सेम ऐसे ही ले लेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, सेम ये पिन इसमें से निकालेंगे, इसमें डालेंगे। जो पिन ज़्यादा जल गया हो या ज़्यादा डैमेज हो गया उसको नया लगाएंगे, दूसरा लगा के, और रिप्लेस करेंगे। तो आपको एक बार करके दिखाते हैं। तो जब भी इसमें रिप्लेस करना देखोगे यहाँ ABCD लिखा हो, ए से लेकर जेड तक लिखा है, बीच में कुछ अक्षर मिसिंग है, नहीं रहता है। तो जैसे आपको सेम लगाना हो तो वैसे उसी सिधाई पे आपको रख लेना है, या कट के हिसाब से रख लेना है। तो देखो जो कट है ऊपर, इधर सबसे पहले ए है, ठीक है। तो हमने जो पहला पिन निकाला ए को निकाला है, तो ए को जो हमने निकाला तो ए को यहाँ पे हम लगा देंगे, ठीक है। तो निकालने के क्या करते हैं, कटर का यूज़ करते हैं। ज़्यादा अगर पिन निकल जाता है, जो ऐसा होता है कोई टूट जाता है, तो उसको फिर सोल्डिंग से नया करेंगे। तो ये देखो पिन निकाल लिया, इसको लगा के दिखाते हैं। तो क्या ना, देखो इसमें से निकालना है, इसमें लगाना है। तो हम क्या करेंगे, इसको पहले फ्री कर लेंगे। तो फ्री करने के लिए क्या करेंगे, तो इसको जो पिन है ना, इस तरह से पकड़ के ऐसे पकड़ेंगे, पिन ये बाहर आ जाते हैं कटर से। कोई ऐसा नोकीला कटर हो, अब निकाल के पूरी पिन को इस तरह से इसको खाली कर लेना है। देखो तो इस तरह से इसको पिन आराम से निकल जाता है। ये क्या नया है, जो पुराना होता है थोड़ा इसमें टाइट लगता है, तो उसमें भी निकाल लेंगे। तो इस तरह से भी हम इसको निकाल लेंगे, पूरे पिन को खाली कर लेंगे, क्योंकि हमें इसमें पिन डालना है। अब जो पिन उसमें से ख़राब वाले में से निकालेंगे, जब इसमें डालने का प्रयास करेंगे, अगर वो पिन डैमेज रहेगा तो हम इसके पिन का यूज़ करेंगे सोल्डरिंग करके। दूसरा जब वो पिन वो ख़राब हो गया होगा ना, तो उस पिन को हटा देंगे काट के, इस पिन के साथ सोल्डरिंग करके डालेंगे। तो उम्मीद है कि कुछ पिन ख़राब होता है, बाकी सब सही रहता है। तो इस तरह से हम इसको खाली कर लेते हैं। तो देखो हमने अभी ए को पिन यहाँ से निकाला, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ए यहाँ भी लगा देंगे। ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ए लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसके हम ए पे लगा देंगे। यहाँ पे देखो पहला ये ए है, तो इस तरह से इसको पिन को हम ए पे लगा देंगे। अब लगा देंगे। अब इसको कितना अंदर डालना है, तो इसमें लॉक है, पिन अपने आप ही जाके अंदर उठने पे लॉक हो जाएगा। तो जो हल्का सा इसको नोज प्लास से पकड़ के और पीछे की तरफ ढकेलोगे अंदर की तरफ, तो देखो ये पिन लॉक हो गया, ठीक है। देखो इस तरह से ये पिन बराबर आ गया है। तो अब इसको हम ओके कर देंगे, ये पिन सही हो गया। अब दूसरा हम पिन इसमें दूसरा निकाल लेंगे। तो ए के बगल में देखोगे तो बी है, निकाल लिया था। अब बी क्यों निकाल, कटर को क्या था, हल्का सा यहाँ पे पकड़ेंगे, ऐसा नहीं पकड़ेंगे कट जाए। देखो कटर को जब ऐसे पकड़ के ना, और ऊपर के जो कट गया, टूट गया था, तो ऐसे जब जो टूट जाता है उस पर हम दूसरा पिन सोल्डिंग करेंगे। तो इसको क्या करेंगे, जो टूट गया है उसको यहाँ से काट लेंगे, और काट के यहाँ पे दूसरा सोल्डिंग करेंगे। देखो इसमें ABCD से डालते जाना था। जैसे यहाँ पे देखोगे, जैसे यहाँ से ए चालू हो गया ना, तो यहाँ पे ABC यहाँ हो गया, और अब यहाँ जो CD तक यहाँ हो गया। जब ये चालू होगा तो इस साइड से होगा, मतलब फिर राइट से ही चालू होगा, लेफ्ट से नहीं होगा, फिर राइट से होगा। तभी हम यहाँ निकाल लिए। अब यहाँ से निकालना और चालू कर दिया, इतना पिन हम लोगों ने इसमें डाल लिया है, ठीक है। तो देखो इसमें निकालने का क्या है, देखो थोड़ा गल गया है, तो नोज पिलास से ऐसे नीचे की तरफ पकड़ के और इसको जैसे ऊपर की तरफ खींचोगे, तो इस तरह से अगर गला नहीं रहेगा पिन, तो पिन आराम से बाहर आ जाता है। जैसे देखो ये पिन आ गया है, ठीक है। तो थोड़ा इसको हम रगड़ लेंगे कि पिन सही है कि नहीं। देखो ये पिन ठीक ठाक है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। हम पिन दोबारा इसी पिन को वापस वहाँ पे डाल देंगे। तो इसका ये जो स्लीव है थोड़ा फैल गया है, स्लीव को निकाल के और इसे थोड़ा काट के जो फैला हुआ भाग है उसको सही कर देंगे, और वापस से हम फिर यहाँ करेंगे। तो देखेंगे यहाँ पे, देखिए तो इसके देखिए लास्ट में यहाँ पे 2 बाकी है, यहाँ पे लास्ट में 1 बाकी है। तो ये जो हमने निकाला है लास्ट में फिर इसके यहाँ पे डालते जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे इसमें आप ABCD से भी याद करके डाल सकते हैं, और आप उधर से भी ढकेल सकते हैं, नहीं तो आप इधर से भी पिन करके यहाँ से और हल्का से पिन खींचेंगी, तो पिन के क्या है कि लॉक रहता है। देखो ये लॉक रहता है, और लॉक पे आकर रुक जाएगा। अब ज़्यादा जोर नहीं लगाना है, तभी बाहर आएगा, तो लॉक पे रुक जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक पिन पड़ चुका है, इधर का पिन हम डाल रहे हैं, ठीक है। अब एक पिन हमारा लास्ट में ये बचा है, देखिए दूसरे लाइन का ये J वाला। तो J वाले को भी हम निकाल लेते हैं। तो फिर वही काम करेंगे, यहाँ से जो कटर है थोड़ा सा जगह बना के कटर को हल्का सा करके इसको पुश करना ऊपर की तरफ।
दबाओगे तो कट जाएगा और फिर आपका पिन कट जाएगा। तो काटना नहीं है इसको, हल्का सा पुश करके देखो ये भी पिन सही है। तो थोड़ा सा इसमें क्या पानी लगने की वजह से ये शॉर्ट सर्किट होकर जल गया था पूरा, और जलने से इसमें कार्बन पकड़ लिया था, पानी से कार्बन पकड़ लिया था ये, तो इस वजह से समस्या हो रही थी। देखो इसका भी जो फेरूल है, जो स्लीव है, इस स्लीव जो आगे से फैला हुआ इसको थोड़ा काट लेंगे, बराबर कर लेंगे अच्छे से, तो फिर वापस इसको हम लोग इसमें डाल देंगे। अब इसमें किस में डालना है, तो जे में, ठीक है। तो जे देखो कहाँ पे है, तो जे हमारा ये देखो सबसे लास्ट पोर्शन जे का है, ठीक है, खाली है। तो ये सबसे लास्ट पोर्शन हम जे में इसको भी डाल देंगे। तो देखेंगे यहाँ से, अब चाहो तो पीछे से भी यहाँ से भी ढकेल सकते हो और यहाँ से भी खींच सकते हो। तो यहाँ से खींचना आसान है, यहाँ से करके जैसे खींचोगे देखो लॉक आ गया, रुक गया, और ये यहाँ पे पिन ये बराबर फंस गया, ठीक है, यहाँ पे आ गया। अब ये 2 लाइन खींच लिए, अब देखो तीसरी लाइन हमें फिर निकालनी है। तो बस वही ध्यान रखना है कि हम किस साइड से निकाल रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ये पिन देखो सीधा है ये, तो हम यहाँ से निकालेंगे तो यहाँ से डालना चालू करेंगे, ठीक है। तो देखो हम फिर नीचे यहाँ एक बार फिर थोड़ा जगह बनाएंगे और देखेंगे कहाँ पे पिन है। ये पिन यहाँ पे हमारा है। अब देखो फिर कटर को हल्का नोक से पकड़ के ऊपर की तरफ इसको प्रेस करना है, ऊपर प्रेस कर दिए, आराम से निकल जाता है। इक्का दुक्का ही केस होता है जिसमें ये पिन ज़्यादा जल गई या ज़्यादा मतलब कार्बन पकड़ के टूट गया है, तो उसी को सोल्डिंग आयरन से फिर सोल्डिंग कर करके लगाना पड़ता है। तो ऐसे सोल्डिंग करने की आवश्यकता जल्दी पड़ती नहीं है, पिन ऐसे सेम निकल जाता है। देखो पिन निकल गया है। फिर स्लीव को इसको हम थोड़ा फैल गया है जो स्लीव, इसको कम कर लेंगे। तो फिर वही नंबर वाइज निकालते जाना है और दूसरे वाले सर्किट में डालते जाना है, ठीक है। अगर उसमें निकालने में कोई पिन ख़राब दिखे आपको तो उस पिन को आप रिप्लेस कर दीजिए, दूसरा लगा दीजिए। देखिए पिन हमारा सही दिख रहा है, कहीं से भी कोई डैमेज नहीं है। थोड़ा इसको रेग मार के चमका लेंगे कि जो इसमें थोड़ा कार्बन है या कहीं से कोई टूटा फूटा दिख जाए तो हमारा पिन सही है। तो पिन को स्लीव जो है, इस स्लीव को ही हम लोग काट के थोड़ा सा सही कर लेंगे। आगे जो फैला है ना वो फैले ना। वापस से पिन को हम लोग यहाँ से निकाल लेंगे, इस स्लीव को यहाँ लगा लेंगे। देखो इसमें लगाने क्या, देखो हम इधर से देखोगे ना तो के एल हमने निकाला है, अब एल को हमको डालना है। तो देखोगे हमने के डाल रखा है, एल में डालना है। तो इसमें सीधा हम के बगल में एल है, देखोगे तो ये एल है, ये डाल देंगे, ठीक है। इसमें डालने में कोई बहुत वो नहीं है कि आपको नहीं कर पाओगे, आराम से इसमें नंबरिंग मिलाते जाना है और इसमें कर लेना, आराम से हो जाएगा, ठीक है। इसको आप गाड़ी पे भी कर सकते हो, अगर जगह है समय है वहाँ पे तो वहाँ पे भी कर सकते हो, इसको जैसे आपको हो। फिर यहाँ से हम दूसरा निकालेंगे, के बगल में है। तो बस नंबरिंग वाइज चलते जाना है, ये नहीं कि एक उधर निकालो एक उधर निकालो, नहीं, नंबरिंग वाइज। इसमें क्या देखो कंट्रोल जब स्टार्ट हो जाता है ना तो पूरी कंट्रोल जो सर्किट है पूरी डिस्टर्ब हो जाती है। कभी वैन डिले नहीं कटेगा, या अगर जो शॉर्ट हुआ उसके हिसाब से, अगर मान लो कंप्रेसर शॉर्ट हो गया तो जैसे ब्लोअर चलाओगे कंप्रेसर चालू हो जाएगा, चाहे टीडीआर आपको करे या ना करे, मतलब या कंडेंसर चालू हो जाएगा, या फिर एलपी नहीं ट्रिप होगा, या एचपी ट्रिप होने लगेगा। तो अलग अलग टाइप का इसमें फॉल्ट आता है। तो ज़्यादातर आता है कि प्लांट हंटिंग करने लगता है, क्योंकि हीटर को भी ऑन करने लगता है और कूलिंग को भी ऑन करता है, और कई बार होता है कंडेंसर नहीं छोड़ता है। तो ये सब चीज़ें हैं, तो उसके वजह से देखो 3 लेयर हम लोगों ने यहाँ से चेंज कर रखा है, ठीक है। देखोगे यहाँ से भी 3 लेयर खाली कर रखा है। ये एक पिन इसलिए है क्योंकि ये पिन टूट गया था, तो इसके जगह पे हम लोग दूसरा पिन लगाए थे, तो इस वजह से ये पिन जो है ना टूट गया। उसको दिखाते हैं करके, पीछे इसको ढकेल देते हैं, ऑन हो गया। देखेंगे तो यहाँ से 3 लेयर हम लोगों ने इसमें से निकाल चुके हैं और 3 लेयर यहाँ पे डाल चुके हैं। तो अब जो हम लोग यहाँ से निकालना चालू करेंगे, एस निकालेंगे, और एस ये देखेंगे तो हमारे लेफ्ट साइड में है, एस से फिर यहाँ से डालेंगे, ठीक है। तो हम एस को यहाँ से निकालना चालू करते हैं। ऐसा अगर पिन को प्लग आने करके देंगे तो जो भी ABCD चलेगा ना, तो देखोगे जो यहाँ ए है, तो देखो ये ए यहाँ पे है, तो ABCD ऐसे चलती है, ए से लेके BCD यहाँ, फिर F यहाँ करके ऐसे चलता है, फिर इधर आएगा, फिर यहीं एस यहाँ पे है। तो हम एस को यहाँ से निकालना चालू करते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ ऐसे करेंगे। देखो क्या है ना, इसमें पानी पड़ा था, पानी पड़ के जंग लग गया और शॉर्ट सर्किट होने में पूरी तरह से इसमें कार्बनाइज हो गया है। तो इसको पहले हम निकालेंगे, इस तरह से देखो आराम से निकाल लेंगे। हाँ, जिसमें अगर लगेगा कि हमारा पिन खराब हो गया है या जल गया है तो उसी को दूसरा सोल्डिंग करना है। तो जैसे हमारा ये सब ठीक है, तो इसको हमें फिर से लगाते हैं। ख़राब हो गया था मतलब गल गया था, तो इसको जगह पे दूसरा हम लगाएंगे। तो इसमें क्या करेंगे, लगाने से पहले जो पिन है उसमें थोड़ा सा रांगा लगा देंगे।
देखोगे तो पहले इसमें पेस्ट लगा के इसमें थोड़ा सा रांगा दे देंगे, तो जो इसमें कार्बन आ जाएगा, जल जाएगा और बढ़िया से पकड़ लेगा। फिर जब हम टाका लगाएंगे ना इसमें बढ़िया से पकड़ लेगा। अब इसमें दूसरा जो पिन है, एक पिन ले लेंगे बढ़िया से, और उस पिन को यहाँ पे लेके थोड़ा सा आगे से कार्बन साफ कर लेंगे, यहाँ से पेस्ट लगा के, और उसको देखो यहाँ पे फिट करेंगे। इस तरह से यहाँ पिन लगा के थोड़ा इसको हीट करेंगे तो पिन थोड़ा और अंदर चला जाएगा। ये देखेंगे ये चला गया है, ठीक है। अब इसमें हम थोड़ा सा वो पेस्ट लगा के इसको सोल्डिंग कर देंगे। गरम नहीं, इसमें यार दर्द चेक करें ना यार, जब फिट लग जाए जा तो वो चालू तो ये देखेंगे ये बढ़िया से सोल्डिंग हो गया है। यहाँ पे जो स्लीव हमने निकाला था उस स्लीव वापस इस पे लगा देंगे, ठीक। और जो स्लीव लगाने के बाद वापस से इसको पीछे की तरफ ढकेल देंगे स्लीव को, ठीक है। ये जो पिन था कहाँ लगा था, तो ये देखोगे यहाँ पिन था, तो तीसरी लाइन पे है, ये डब्ल्यू वाले बचा था, तो वहाँ पर हम इसको घुसेड़ देते हैं पहले। ये ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे तो एक ही पिन लगाना है, एक पिन खाली। देखो जो जला था, क्या जला था, देखो जलने में जो जल गया था, ये देखो ये 2 पिन शॉर्ट कर रहा था जिससे वेंटिलेटर डिस्टर्ब कर रहा था, ये जो शॉर्ट कर था इसे कंप्रेसर डिस्टर्ब कर रहा था। तो इस वजह से ये देखो दोनों पिन आपस में क्या ना, ये देखो पॉइंट जल गए, यहाँ से ये सट रहा था ये पॉइंट, ठीक है। इस वजह से दिक्कत कर रहा था। अभी देखो दूसरा निकाल के दिखाते, देखो यहाँ पर साफ दिखाई देगा आपको जब तार निकालेंगे तो ये देखो जल गया ना, ये समस्या है। देखो ये जल गया पूरी तरह से, ये देखो ये निकलेगा भी नहीं, इसे तो काट दे। देखो ये जल गया था ना, इस वजह से ये समस्या कर रहा था, ठीक है। तो ये भी जल गया था, इसको भी क्या करेंगे, देखो ये जो है इसके पिन को यहाँ से काट लेंगे। काटने के बाद यहाँ से थोड़ा छील लेंगे, छील के तब यहाँ पे भी दूसरा पिन हम लोग बेल्ट करेंगे। देखो ये कंप्लीट पूरा ये देखोगे तो चेंज हो चुका है, ठीक है। अभी जो ये हमारा ख़राब निकला, देखो ये 2 जगह शॉर्टिंग था, एक यहाँ पे शॉर्ट कर रहा था और एक देखो यहाँ पे शॉर्ट कर रहा था, जिसकी वजह से इसको हम लोग चेंज करना पड़ा। अब इसको लगा दिए हैं, इसको अब ड्रेसिंग करके बाकायदा फिर वापस से हम वहीं पे लगा देंगे। तो इसमें क्या देंगे, थोड़ा सा यहाँ पे टेप लगा के जो तार है ये खींचे ना तार इधर उधर ज़्यादा, उसके लिए यहाँ थोड़ा टेप लगा के बाकायदा हम फिर से इसको वहीं पे लगाने के लिए ले चलेंगे। इस तरह से इसको, और यहाँ पे जो चूड़ी होता है ना, इसको ऐसे कस देना होता है। देखो कस गया है, ठीक है। अब ये जो हम देख लेंगे, जो हम जहाँ पैनल पर लगाएंगे वहाँ काम करेगा कि नहीं। जो हमारा स्पेयर है इसको लगा कर हम ऐसे देख लेते हैं करेगा कि नहीं। देखो ये पूरी तरह से बैठ रहा है बिना किसी दबाव के, तो ये वहाँ पे बढ़िया से काम कर जाएगा, ठीक है। अब इसको हम ले जाके वहाँ पे पैनल पे लगा देंगे, तो जो हमारा शॉर्ट करने वाला सिस्टम था वो बंद हो जाएगा और हमारी गाड़ी ओके हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से हमने चेक कर लिया कि ये हमारा काम कर रहा है। जो सॉकेट हमने चेंज किया है, पिन इसमें कोई टेढ़ा तो नहीं। अगर कोई पिन अगर टेढ़ा हो जाए तो उस पिन को आप चाहो तो नोज प्लास की मदद से या किसी पेच की मदद से सीधा कर सकते हो। कई बार होता है कि लगाने में ना कोई पिन 1-2 पिन टेढ़ा हो जाता है। तो देखो अभी हमारा सारा पिन सही है। अब इसको हम पैनल में ले जाके लगा देते हैं। देखोगे आप, देखो ये पूरी जो 37 पिन सॉकेट है ये हमने रिप्लेस कर दिया इसको। अब वापस हम इसको इस कॉर्नर से लगा लेते हैं, ठीक है। ये पैनल को रूफ को जोड़ने वाला पिन होता है, ठीक है, जिसके अंदर से कंट्रोल वायरिंग जाता है, ठीक। तो कंट्रोल वायरिंग जाता है इसका है। तो देखोगे इसके माध्यम से ये कनेक्टर ला दिया। अभी इसको आराम से भी कोई वो नहीं करना है, इसमें आराम से ला के यहाँ देखो बैठ के अपने निशान पे
अब इसको बराबर करके इसको चूड़ी ऐसे कसते जाओ। ये चूड़ी ये आराम से, थोड़ा बहुत टाइट रहता है हल्का फुल्का, इसको हिला डुला के करोगे आराम से। इसमें जोर नहीं लगाना है, तो क्या टेपर चढ़ जाएगा फिर ना, तो खुलेगा नहीं या पिन एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएगा। ये आराम से देखो, जैसे जब भी टाइट हो तो ऐसे ऐसे हिला दोगे एक बार तो ये ढीला हो जाएगा, क्योंकि फिर देखो अब ये आराम से टाइट हो गया। ठीक है, अब दूसरा हम लोग वहाँ कनेक्ट कर देंगे मशीन के ऊपर, जिससे देखो ये पैनल से कंट्रोल वायरिंग यहाँ से लेके जाता है, और रूफ जो छत के ऊपर LPHB वेन डिले थर्मोस्टेट का जो इसमें कंट्रोल वायरिंग तार होता है OHP का, वो इसके द्वारा जाता है। तो यहाँ पे भी कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे देखो ये रहता है ये कनेक्ट करने का, यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। देखोगे यहाँ थोड़ा जगह कम है, तो हल्के हल्के हाथों से आराम से इसमें लगा के हम कसते जाएंगे, ये आराम से कस जाएगा। तो इसको आराम से देखो, यहाँ से थोड़ा क्या जगह की समस्या है, ऐसे हिलाते हिलाते ऊपर वाले चूड़ी को कसते जाना है। देखो जो ऊपर चूड़ी है ना, वो कस जाएगा खुद, जब कस जाएगा तो खुद ही रुक जाएगा, समझो कि कस गया है वहाँ पे। यहाँ से आराम से कसते जाना, देखो ये जहाँ खुद ही कस जाएगा वहाँ पे रुक जाएगा। कई बार बरसात में ये भी जल जाता है, तो इसको चेंज करने के लिए यहाँ से खोल के नीचे करके चेंज करना पड़ता है। ये पावर का CVT है। ठीक है, अब इसको हम यहाँ से वापस से बंद कर देंगे। तो देखोगे तो हमारा बढ़िया ये प्लान काम कर रहा है, वेन डिले भी काम कर रहा है, और हमारा ये अब सिस्टम से चल रहा है। पहले कंडेंसर लगा है, उसके बाद कंप्रेसर लगेगा एक एक करके, मतलब इस जो हमने बदला है वो सक्सेस हुआ, और ये बढ़िया प्लांट काम कर रहा है। जो कंट्रोल वाला था ना, ये ऊपर वाला इसकी फीमेल है, मेल वाला जो शॉर्ट हो गया था, उसकी वजह से समस्या हो रही थी। देखोगे जब भी कंट्रोलिंग की समस्या होती है ना, अगर हार्टिंग शॉर्ट हो जाता है, तो आप दो चीज देखोगे, या तो सब कुछ सही रहेगा, वेन डिले आपका नहीं छोड़ेगा, मतलब वेन डिले बंद नहीं होगा, या कंप्रेसर लगेगा छोड़ेगा, या मतलब बिना ब्लोअर चलाए ही ब्लोअर ऑन हो जाएगा, जैसे पावर सप्लाई आएगा ब्लोअर ऑन हो जाएगा। तो ये भी एक कंट्रोल मतलब 3.7 का शॉर्टिंग का है, या हीटर लगने लगेगा, बिना कुछ लगाए हीटर लगने लगे तो भी एक वो समस्या है। और हीटर या कंप्रेसर दोनों हंटिंग करने लगे बार बार एक साथ में, उस टाइम भी कहीं ना कहीं 3.7 शॉर्ट हो जाता है। तो उसको अगर चाहोगे तो रनिंग में अगर ऐसे है कहीं आप गाड़ी अगर नहीं बदल सकते समय है, तो जिस पिन में शॉर्ट कर रहा है उस पिन को फिर निकाल के और दूसरे से उसको लूप कर दो, तो कुछ समय के लिए आपका ये काम चल जाता है। देखो बकायदा एक कंप्रेसर लग गया हमारा। ठीक है, सिस्टम हमारा सब A to Z काम कर रहा है। अब दूसरा भी कंप्रेसर देखो लगेगा, ये लगा। देखोगे हमारा दूसरा कंप्रेसर भी लग गया। ठीक है, पूरा सिस्टम अब सही काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो इसमें भी देखो पूरा लगा हुआ है, ऑटो मोड में चल भी रहा है गाड़ी। देखो ऑटो मोड में 30 डिग्री टेम्परेचर भी है। और देखोगे इंटरलॉकिंग भी देख लो। इंटरलॉकिंग कैसे समझ में आता है कि छोड़ लगे, जैसे ब्लोअर बंद करोगे तो फिर वेन डिले का जो कॉन्टेक्टर ये ऑफ हो जाएगा, समझो कि आपका वेन डिले काम कर रहा है। तो जैसे हम इसको बंद करेंगे देखोगे ये छोड़ देगा, देखो छोड़ दिया, और छोड़ते पूरी प्लांट सप्लाई ऑफ हो जाती है। ठीक है, तो ये जैसे ऑन करोगे वैसे ये लग जाएगा, तो मतलब कि हमारा ये वेन डिले काम कर रहा है।